Assalamu alaikum friend, how are you? And this video I will show you the breathtaking views, the mesmerizing and the amazing views of Parliament Hill, Canada. जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हो थोड़ा थोड़ा सा बारिश हुआ है इनफैक्ट थोड़ा थोड़ा सा नहीं बहुत ज़्यादा and you can see like after rain the views is extremely heart touching and you can see the natural vibes. You can't find all these kind of views anywhere around the world. और यहाँ पे आप मुझे भी देख सकते हो जैसे कि मैंने जैकेट पहना हुआ है बिकॉज ऑफ वेदर। यहाँ पे कनाडा में जो जून जुलाई अगस्त और सितंबर में मौसम अच्छा होता है पर उसके बाद अक्टूबर के बाद एक्सट्रीमली वेदर चेंज होता है और फिर देन यू कैन सी स्नो एवरीवेयर। सो अब समवन इज प्लानिंग मैं रिकमेंड करता हूँ कि जून जुलाई अगस्त और सितंबर में जाए सो यू विल सी द ट्रू फेस द नेचुरल फेस ऑफ कनाडा। थैंक यू।